हेलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज आप सबों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और मैं आपके लिए आज बहुत बेहतरीन, अभी के जैसा हालात चल रहा है कोरोना वायरस का और सबको बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है और सीने में कफ जम जा रहा है, उसके लिए बहुत बेहतरीन उपाय। आप लोग कोशिश करें, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें आप लोग कि घर ही पे इलाज करें। जम गया है और निकलने में मुश्किल हो रहा है, कफ जो है वो हार्ड हो गया है। आप खांस रहे हैं फिर भी आपको कफ नहीं निकल रहा है, उसके लिए बहुत बेहतरीन है। 2 से 3 बार इसको पीजिएगा, आपका कफ जो है वो पूरा नॉर्मल हो जाएगा, एकदम नॉर्मल होके आराम से निकल जाएगा। मतलब एकदम कफ जो है आपका जो गाढ़ा हो गया वो पतला करके इसको आराम से निकाल देगा। आप सबसे पहले 1 गिलास दूध लें, 1 गिलास दूध को खौलने दें और उसके बाद 1 गिलास दूध में आप आधी चमची इसमें हल्दी मिलाएं, आधी चमची हल्दी मिलाएं इसमें। और मिलाने के बाद उसमें बारीक कटी हुई अदरक, बारीक काट लें अदरक को अंदाज से। देखिए हमने इतना काटा है 1 गिलास में। बारीक कटी हुई अदरक इसको इसमें डाल लें और उसको डालने के बाद 2 से 3 काली मिर्च को बूक लें। 2 से 3 काली मिर्च को बूक लें, जिसको ब्लैक पेपर बोलते हैं। इसको बूकने के बाद इसको मिला दें। आराम से मिलने के बाद इसको लगभग 1 से 2 मिनट तक उबलने दें। आराम से 1 से 2 मिनट तक उबलने दें इसको। और जब ये उबल जाए उसके बाद रात में इसको 1 से 2 मिनट तक इसको उबलने दें आराम से। देखिए ये उबल गया। उबलने के बाद आराम से इसको कप लें और कप लें या गिलास लें, जैसा आपकी मर्जी। इसको छान लें, छानने के बाद ही पिएं इसको। और छानने के बाद रात में जब आप सोने लगे, खाना वाना खा के जब फारिग हो जाएं, उसके बाद जब आप सोने लगें, सोने के वक्त आराम से इसको इतना नॉर्मल होने दें, इसको रख दें थोड़ा देर के लिए। जब ये थोड़ा नॉर्मल हो जाए, मतलब पीने लायक जब हो जाए, इसको आराम से पी लें। अब 2 से 3 दिन आपको रात में इसको पीना है। आपका कैसा भी कफ है, जो स्ट्रांग कफ है, उसको तुरंत ये नॉर्मल कर देगा और आपको 2 से 3 दिन में एकदम आराम हो जाएगा। सांस लेने में भी आपको कोई परेशानी नहीं होगी। हल्दी ऐसे भी सूजन को कम करता है, आप जानते ही हैं। और ये नुस्खा बहुत बेहतरीन है, आप लोग इसको यूज़ करें और देखें आपका कफ इंशाल्लाह बहुत जल्दी आराम हो जाएगा। दुआ में याद रखें। अगर पसंद आए तो इसको, मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।